हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का पीके स्टडी में। दोस्तों, आपने तो अमेजन वर्षा वन के बारे में सुना ही होगा, जो दुनिया का सबसे बड़ा वर्षा वन है, जो दक्षिण अमेरिका में पाई जाती है, जो दिखने में काफ़ी आकर्षक और डरावना भी लगती है, लेकिन यह हमारे पर्यावरण के लिए काफ़ी ज़रूरी है। हमारे इन्वायरमेंट में इनका अहम भूमिका होता है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इस वर्षा वन से जुड़े मज़ेदार बातें जो शायद आप नहीं जानते होंगे, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अमेजन वर्षा वन में आग लग चुकी है। यह वन आग में जल रही है, जो पूरे पृथ्वीवासियों के लिए खतरे की घंटी है। इस वन में पाए जाने वाले जीव जंतु मर रहे हैं, आग में झुलस रहे हैं। वैज्ञानिकों का कहना है कि इस आग को जल्द से जल्द रोकना चाहिए, इस पर काबू पाना चाहिए, नहीं तो आने वाले दिनों में इसका परिणाम बहुत बुरा होगा, जो आप सोच भी नहीं सकते हो। क्योंकि अमेजन वर्षा वन को पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है, जो अकेले 20% ऑक्सीजन देने का काम करता है, और यह जंगल जलवायु परिवर्तन को कंट्रोल करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। यह जंगल हर साल लाखों टन कार्बन को सोख लेती है। अमेजन वर्षा वन में आग लगने की घटना बीते 8 माह में 72,000 से भी अधिक बार देखने को मिली है, जिनमें से कुछ प्राकृतिक के कारण और कुछ इंसानों के वजह से। इस जंगल में रहने वाले मूल आदिवासियों का संबंध बाहरी दुनिया से 9 के बराबर है। इस जंगल को यदि एक देश बना दिया जाए तो यह विश्व का 9वां सबसे बड़ा देश होगा। अमेजन का जंगल दुनिया के 9 देशों में फैला हुआ है। इस जंगल में अलग अलग तरह के जीव जंतु, कीड़े मकोड़े की प्रजातियां पाई जाती है, जिसे आपने कहीं नहीं देखा होगा, आप अमेजन के जंगल में देख सकते हो। दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी इसी वर्षा वन में बहती है। अमेजन वर्षा वन को एमेजोनिया के नाम से भी जाना जाता है, जो एक नमी युक्त जंगल है। यह दक्षिण अमेरिका के अमेजन बेसिन के बड़े से भूभाग पर फैला हुआ है। इसका फैलाव 9 देशों में है, जो इस प्रकार है: 60% ब्राज़ील में, 13% पेरू में, 10% कोलंबिया में। इसके अलावा बोलीविया में, इक्वाडोर में, सुरीनाम में, फ्रेंच गुयाना में और वेनेजुएला में। दोस्तों, अमेजन का जंगल काफ़ी आकर्षक और डरावना भी है। इस जंगल में एक ऐसी मछली पाई जाती है जिसके शरीर से करंट निकलती है, जिस मछली को इलेक्ट्रिक ईल के नाम से भी जाना जाता है। यह जंगल लगभग 55 लाख वर्ग किलोमीटर से भी अधिक एरिया में फैला हुआ है। यदि अपना देश भारत से इसकी तुलना की जाए तो यह जंगल भारत के क्षेत्रफल से भी अधिक एरिया में फैला हुआ है। दोस्तों, कहा जाता है अमेजन वर्षा वन का अस्तित्व पृथ्वी पर 55 मिलियन वर्षों से है। ऐसा अनुमान है कि इस जंगल में आदिवासी लोग लगभग 11,200 साल से रह रहे हैं। अमेजन वन की पेड़ की डालियां और पत्ते इतने घने हैं कि सूर्य की रोशनी भी सतह पर ठीक से नहीं पहुंच पाती है, और जब बारिश होती है तो उस बारिश के पानी को पृथ्वी पर आने में काफ़ी टाइम लग जाती है। दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी इसी वर्षा वन में बहती है, जिसमें एक भी पुल नहीं है। अमेजन जंगल के दुर्गम इलाके में पेरू का एक शहर है, इक्वेटोर सिटी, जहां तक जाने के लिए कोई भी सड़क मौजूद नहीं है, इसलिए इस शहर का नाम सीक्रेट सिटी भी है। लगभग 240 जनजातियां आज भी अमेजन के जंगल में निवास करती है, जिनमें से कुछ आदिवासी की जनजातियां का बाहरी दुनिया से कोई संबंध या ताल्लुक नहीं है। विश्व की सबसे खतरनाक सांप एनाकोंडा भी इसी जंगल में पाई जाती है। अमेजन वर्षा वन में 40,000 से अधिक किस्म के पौधे, 25 लाख से भी अधिक तरह के कीड़े मकोड़े की प्रजातियां, 200 से ज़्यादा प्रजातियों की पक्षी और मछलियां की कई सारी प्रजातियां और सांप की अनगिनत प्रजातियां पाई जाती है इस वर्षा वन में। विश्व में पाए जाने वाले 10 में से 1 प्रजाति आपको अमेजन के जंगल में मिलती है। जो आपने कहीं नहीं देखा है वो आप अमेजन के जंगल में देख सकते हो। अमेजन वर्षा वन में तो साल भर वर्षा होती ही रहती है, लेकिन बरसात के दिनों में
यह जो वर्षा वन है देखने में काफ़ी डरावना लगती है। अमेजन वर्षा वन अकेले 20% ऑक्सीजन देती है जो हमारे पर्यावरण को संतुलित बनाने में मदद करती है और कार्बन को एब्जॉर्ब करती है यह वर्षा वन, और ग्लोबल वार्मिंग के दर को कम करने में भी मदद करती है। ब्राज़ील में अमेजन नदी के 4 किमी नीचे एक अंडरग्राउंड नदी बहती है जो दिखने में काफ़ी सुंदर लगती है। दोस्तों, पेंथर ओंका तेंदुए की एक प्रजाति है जो केवल अमेजन के जंगल में ही दिखने को मिलती है, जो शेर और बाघ के बाद तीसरा सबसे बड़ा शक्तिशाली जीव है। चिरोनियस चैलेंजर एक सांप है जो अमेजन के जंगल में मिलती है और यह पेड़ के डालियों पर चढ़ने में सक्षम होती है। एस्कारलेट मेकाऊ अमेजोन के जंगल में पाई जाने वाली सबसे रंगीन तोता है जो दिखने में काफ़ी सुंदर और आकर्षक लगती है, जिसे आप कहीं नहीं देख सकते हो, सिर्फ अमेजोन के जंगल में ही देख सकते हो। थिम्पल फ्रॉग अमेजोन में पाई जाने वाली एक खास तरह की मेढक है जो दिखने में तो काफ़ी सुंदर लेकिन काफ़ी जहरीला होती है। इसके एक डंक से मनुष्य की मृत्यु भी हो सकती है। अमेजोन में पाई जाने वाली हर्पी ईगल दिखने में तो उल्लू के समान होता है लेकिन गिद्ध से भी बड़ा और ज़्यादा शक्तिशाली होता है। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि अमेजोन के जंगल में एक नदी बहती है जिस नदी का पानी हीट रहता है, गर्म रहता है, जिसमें यदि कोई जीव जंतु गिर जाती है तो वो उबल जाती है, जिसे वैज्ञानिक भी समझने की कोशिश कर रहा है कि आखिर ऐसा क्यों होता है, इसका पानी इतना ज़्यादा गर्म कैसे होता है। पिछले कुछ वर्षों में अमेजोन वर्षा वन का 20% से भी ज़्यादा वन की कटाई की गई है। इंसान के द्वारा आग लगाई गई है इस वन में, जो हम सब के लिए, पूरे पृथ्वीवासियों के लिए अच्छा नहीं है। यह पृथ्वी का धरोहर है, इसे बचाकर रखना जरूरी है, नहीं तो इसका जो परिणाम होगा वो बहुत बुरा हो सकता है। यह हमारे इन्वायरमेंट को संतुलित करने का काम करता है, ग्लोबल वार्मिंग के दर को कम करता है। यह जंगल अकेले 20% ऑक्सीजन देता है जो बहुत बड़ी बात है। तो दोस्तों, आपने देखा अमेजन वर्षा वन के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए जिससे उन्हें भी पता चले अमेजन वर्षा वन क्या है, इनका क्या महत्व है हम सब के लिए, पूरे पृथ्वीवासियों के लिए